The undercover investigation has been carried out in good faith and in public interest. The organization and the journalist conducting the investigation are in no way associated or aligned with or against any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group named in the video or otherwise. Any reference, direct or indirect, made either to any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group or to any association, proximity, enmity, rivalry, hatred for, towards, between any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group is purely for the purpose of the investigation. It should not be insinuated from the contents of the investigation that the organization or the journalist conducting the investigation has done so either to target or at the behest of any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group. References in the video made by the persons other than the journalist conducting the investigation to any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group are the sole prerogative and personal opinion of the respective persons. The organization and the journalist conducting the investigation do not intend to outrage, insult, wound or hurt any religion or the religious sentiments, beliefs or feelings of any persons or class or community while conducting the investigation. Viewers are advised that the videos have been transcribed to the best of our ability. Transcribing is a painstaking process and error-prone work. In case of any error, the video along with the audio should be referred to. Errors, if any, in transcribing are purely bona fide and unintentional. It should be remembered that subtitles are only an aid to the viewing process. Any misrepresentation or deviation of the editorial from the original documentary in Hindi as published on the official website of Cobra Post or error due to translation into vernacular in news stickers, news bands or any other visual element is the sole responsibility of the media channel carrying the story, whether in part or whole. जिंदगी जीने का नया तरीका शुरू करो, पेटीएम करो, अपनी तहकीकात का दायरा बढ़ाते हुए पत्रकार पुष्प शर्मा ने रुख किया पेटीएम ऐप की तरफ। पेटीएम ऐप को आज कौन नहीं जानता, देश भर में इसके करोड़ों सब्सक्राइबर हैं और हर दिन इनकी संख्या बढ़ती ही जा रही है। इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार इसके सब्सक्राइबर की संख्या 20 करोड़ से भी ज्यादा है। नोटबंदी के दौरान इस ऐप के सब्सक्राइबर की संख्या काफी तेजी से बढ़ी थी। आपको बता दें कि पेटीएम ऐप केवल मनी ट्रांसफर ऐप नहीं है, ये एक बड़ा बाजार और बैंक बनता जा रहा है। तरह तरह के ऐप जुड़ते जा रहे हैं जिससे पेटीएम का दायरा बढ़ता जा रहा है। पत्रकार पुष्प शर्मा पहुँचे पेटीएम के नोएडा ऑफिस, जहाँ उनकी मुलाकात कंपनी के वाइस प्रेसिडेंट सुधांशु गुप्ता से हुई। बातचीत की शुरुआत में ही सुधांशु ने अपना पॉलिटिकल इंटरेस्ट साफ कर दिया था। साथ ही पत्रकार पुष्प शर्मा को दिखाया कि कैसे वो अपने ऐप के जरिए प्रमोशन करते हैं। So, Mr. Gupta, now it's up to you. You give me the options where we can club in and tomorrow we'll sit. Shrimad Bhagavad Gita, shlokas of Lord Krishna, that's it. I'll forward the jingles which we are already running in FMs of Karnataka and some videos which we are already having. So, ठीक है, तो मैं आपको and obviously we're going to be transparent around it. Yes. Obviously, religion is a sensitive topic overall. But Srimad Bhagavad Gita and Lord Krishna is having universal yeah. appeal. By the way, मैं आपको एक चीज़ और कहता हूँ. So, in case मतलब you should obviously know our political affiliation. Yeah. ये हमारी Paytm app है. राइट आज के दिन मिस्टर मोदी इज राइट हियर, उनकी एक बुक आई है अभी एक्स्ट्रा एग्जाम वॉरियर्स, वी आर एक्चुअली प्रमोटिंग दिस बुक एंड इट्स राइट डिस्प्लेड ऑन द होम पेज। ओके राइट राइट सो ओके सो वी हैव द ई बुक्स which we can promote there. Right. Do you have like text books as well? Yes. That's mainly a satire kind of thing. So tomorrow let's sit over and have enough time so that we can cover multiple issues. Okay. So before I cannot keep it, what I will have to do is I will have to really understand how do you want to propagate and what is your content. वो आप लोग कर लेंगे, मेरा तो बजट है, मुझे तो वो लेना है पास। Okay, so इसमें नहीं गलत से करेंगे। सुधांशु ने हमारी रिक्वायरमेंट को भांपते हुए जल्द ही कई ऑप्शन हमें सुझाए।
बकौल सुधांशु, पेटीएम ऐप पे क्विज चलाया जा सकता है जिससे हमारे एजेंडे को आसानी से जगह मिल सकती है, वो भी बिना किसी रुकावट के। जो है वो राइट, हम आपकी हम भगवद्गीता के अराउंड क्विज चला रहे हैं, वही हिंदुत्व क्वेश्चन होता है, किसने रचा, क्या हुआ, कैसे हुआ, बस वही क्विज चला रहे थे लोग, मतलब आप विश्वासी लोगों को डेली कुछ तो मतलब कम से कम 25,000 लोग आ गए ना क्विज खेलते हैं, इंटरेक्ट खेलते हैं, मस्ती करते हैं, यस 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 अमित सिन्हा। सुधांशु गुप्ता से पुष्प की ये मुलाकात जल्द ही समाप्त हो गई। अगली मुलाकात दिल्ली के एक होटल में हुई जिसमें सुधांशु अपने साथ पेटीएम के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट अजय शेखर को भी लेकर पहुंचे। अजय शेखर न सिर्फ पेटीएम के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, बल्कि कंपनी के मालिक विजय शेखर के छोटे भाई भी हैं। पेटीएम की सारी जिम्मेदारी यही संभालते हैं। अजय शेखर से बातचीत में ये साफ हो जाता है कि उनका लगाव एक खास पार्टी और संगठन के साथ है। वी आर नॉट गोइंग टू डायरेक्टली यूज संघ इन आवर कैंपेन एनीवेयर। शिशु मंदिर की पढ़ाई सब कुछ वही है, लेकिन देर आर सर्टेन वेज टू टेक इट फॉरवर्ड। तो बताएं सर क्या कर सकते हैं आपके लिए? तो उसमें मेरे ख्याल से यू गॉट माय पॉइंट कि हम लोग कैसे क्यों ऐसा कर रहे हैं, राइट? सो देर आर बिकॉज पॉलिटिकली वी डोंट वॉन्ट टू फॉलो इन एनी कॉन्ट्रोवर्सी। तो अभी श्रीमद भागवत गीता प्रचार समिति एक NGO है, वो काम सब वो हिंदुत्व का ही रहेगा, लेकिन हम लोग संगठन को सामने नहीं लाएंगे। मैं आप बताएं मेरे को, मैं संघ से बहुत जुड़ा हुआ हूँ। अच्छा, मतलब मैं अरुण कुमार जी मेरे बड़े अच्छे, मतलब मेरी बहुत अच्छे संबंध है उनसे, मेरे रामलाल को राम कृष्ण गोपाल जी हाँ। वो मेरे बड़े क्लोज हैं। अच्छा, मतलब उधर वहीं गए तो उनसे तो हमारे मतलब काफ़ी। अजय शेखर लगातार अपने संबंधों का जिक्र करके पुष्प को ये बतलाना चाह रहे थे कि उनकी विचारधारा पुष्प के एजेंडे से कितनी मिलती है। मतलब शिवराज जी तो मतलब मेरे को नाम से जानते हैं, राइट? शिव चौबे जी भाई सर, मैं देखो मैं मुझे नहीं पता संघ वाली साइड, लेकिन पॉलिटिकल वाली साइड जो एसके मिश्रा जी हैं, कल ही उनसे बात हुई है। मतलब ये तो मतलब मेरे तो काम डिफरेंट तरह के पड़ते हैं ना। राइट राइट राइट, मतलब एसके मिश्रा जी से ही पड़ते हैं हमारे। अच्छा, मतलब और क्या हुआ? छत्तीसगढ़ में सुमित उपाध्याय जी भाई साहब हैं जो संघ में, मैं सेंटर में मिला हुआ हूँ। श्रीमद भागवत गीता प्रचार समिति एक इंटरनेशनल समिति भी है और उसका संगठन के साथ एक अलग तरीके से इमोशनल कनेक्शन भी है और उन्हीं का ही मामला भी है, लेकिन वो किस गुप्त व्यवस्था में है, किनके साथ है, वो चीजें अभी डिस्कशन में नहीं आनी चाहिए। अरुण कुमार जी को भी नहीं बताऊंगी, नहीं उनसे क्या लेना देना है हमारा, अगर मैं यहाँ बैठा हूँ। नहीं, जब ये इतनी बड़ी डिस्कशन हो रही है क्या भैया, एक साइड में एक, मतलब मैं ऐसे ही पूछ रहा हूँ, मतलब ये बहुत बड़ा डिसीजन है। नहीं नहीं, क्योंकि जो बीजेपी की जीत का कारण है वो RSS है। ये तो हजार हुआ ना। पत्रकार पुष्प शर्मा से बातचीत में अजय शेखर मानते हैं कि उन्होंने उस खास संगठन के लिए कई काम किए हैं, लेकिन इस काम के बारे में यानी हिंदुत्व के एजेंडे के बारे में उनसे कभी बातचीत नहीं हुई। इस बात का उन्हें आश्चर्य भी है कि उन्हें कैसे इस बारे में जानकारी नहीं है। अखाड़े के वो है, चीफ हैं निरंजन अखाड़ा, समझा जो 6-7 हजार करोड़ का जो उनका वो कांग्रेस अखाड़ा, उसके चीफ हैं। मोहन भागवत जी भाई साहब जो है वो हमारे आश्रम में आए थे 4 फरवरी में, अभी लास्ट ईयर, वो नाम से भी जानते हैं, नेट पे भी सब अवेलेबल हैं। नहीं वो नहीं कह रहा, मैं आपसे ये कह रहा हूँ, मैं मेरे डिस्कशन में नहीं आया। हर चीज़ आपके डिस्कशन में नहीं आएगी ना, तो इतना बड़ा काम कर रहे हैं हम, तो आपको ये क्या बताएं, क्या क्या काम कर रहे होते हैं कुछ हम भी नहीं बता सकते आपको। मतलब कुछ ऐसे काम हमसे करवाए संघ ने कि मैं आपको बता नहीं सकता, ठीक है। अजय शेखर कुछ को ये भी बताते हैं कि संगठन की मैगजीन को वो किस तरह से सपोर्ट करते हैं, साथ ही उन्हें लगातार इस बात का भी मलाल हो रहा है कि आखिर हिंदुत्व के एजेंडे को चलाने के लिए उनसे क्यों नहीं बोला गया। प्रफुल केतकरजी ऑर्गेनाइजेशन जो मैगजीन है ना, हाँ, उसके एडिटर हैं। नाम सुना, मैं भी मुलाकात। अरे मेरी तो उनसे दोस्ती है। अच्छा। मतलब आप अगर 5 एजेंडे को उठाएंगे तो उसमें पेटीएम का ऐड देखेंगे आपको। आप देखना अभी इस बारे में ना, आपको दिख जाएगा। ओके, वो उनके कहने से करें हमने। तुषार के लेवल पे हम लोगों ने एडेंसी तुषार की यूज की है। झंडे बनाने में ऑफिस है उनका, प्रफुल केतकर ऑर्गेनाइज उसका 5 एजेंडे का।
तो एक बार मैं उनसे मैं बात कर लूंगा, मतलब मेरे को इसके बारे में पता नहीं है, अगर वो मतलब अगर आरएसएस वाला आरएसएस कहेगा तो मतलब मेरी समझ में तो हमसे डायरेक्ट ही गए थे, इतना घुमा नहीं exactly, बिल्कुल मेरी समझ नहीं आया। अजय शेखर को अभी तक इस बात का विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिर उन्हें इस एजेंडे के बारे में कैसे नहीं पता है, इसलिए वो पुष्प से एजेंडे के बारे में कुछ बात नहीं कर रहे और ना ही वो पुष्प से कोई वादा कर रहे हैं। वो एक बार अपने स्तर पर पता कर लेने के बाद ही कुछ करने की बात करते हैं। तो मैं यहाँ पर पॉलिटिक्स में, जैसे कि आपके जो आपकी चिंता मणि जी है, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं जो वहाँ के मोहन यादव जी भाई सबसे, वहाँ नहीं मैं सारे मिनिस्टर जैसे नरेंद्र सिंह तोमर हो गए, आपके आपके शिवराज जी से तो मतलब मैं आपको क्या बताऊँ, मतलब मैं दिखाई देता हूँ, मतलब उनसे वो तो मैं वो मेरे को भाई फेस जानते हैं, मैं नेम जानते हैं और मैं उनसे क्या बताऊँ। चलो ठीक है, आई गॉट योर पॉइंट। मतलब कॉन्फिडेंस थोड़ा, मतलब मेरे कॉन्फिडेंस है, मेरी समझ नहीं आ रहा हमसे क्यों नहीं करे वो लोग। गुरु जी के वीडियोस वगैरह भी उसमें डल जाएंगे, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं आपको दूंगा मटेरियल, वो सब हम कर देंगे अगर मेरे से आरएसएस कहेगा, क्योंकि आरएसएस तो हमारे ब्लड में है। क्या बात है, मतलब आपको क्या बताएं, हमने साखा की साखा ट्रेन की हुई है बचपन में, तो फिर मैं पूछूंगा बातों ही बातों में अजय शेखर ने एक ऐसी बात बता दी जिसे सुनकर पत्रकार पुष्प शर्मा भी हैरान रह गए। ये बात हमारी आपकी और पेटीएम ऐप का उपयोग कर रहे देश के 20 करोड़ से अधिक लोगों की निजी जिंदगी से ताल्लुक रखती है। वहाँ पर जो जेके में बंद हुए ना जो पत्थर पत्थराव वाला, तो हमसे पर्सनली पीएम से फोन आया, कहा गया था हमने डेटा दे दो, हो सकता है पीटीएम मिल जाए, समझ लो पर्सनली पीएम से फोन आया, कहा गया था हमने डेटा दे दो, हो सकता है पीटीएम मिल जाए। अजय शेखर के अनुसार उन्होंने अपने उपभोक्ताओं का डाटा भी बांटा है, यानी कि पेटीएम ऐप का उपयोग करने वाले लाखों लोगों की जानकारी सुरक्षित नहीं है। बातचीत खत्म करते हुए शेखर ने कहा कि वो एक बार इस एजेंडे को सहयोग करेंगे, लेकिन पहले निश्चित नेताओं को इसकी जानकारी देकर, इससे पहले उन्होंने कुछ और खुलासे भी किए। देखो ये तो कैलाश जी है, ये मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, मतलब बहुत अच्छे दोस्त, मैंने मुझे बड़े काम दिए, ठीक है, मेरा दोस्त है बंगाल में आई जी है, इनके बहुत काम कर रहा है। मैंने गुरु जी का नाम लिया, वहाँ पर अगर मोहन भागवत जी आ रहे हैं तो बात छोटी नहीं है, होगी लेकिन हम मैं मानता हूँ, लेकिन जब मैं मोहन भागवत जी के साथ सारे काम कर रहा हूँ, मोहन भागवत जी के भैया के तुमने ये कर रहे हो, मैंने उनको बता रहा हूँ आपके लिए कर रहा हूँ। अजय शेखर और सुधांशु से पत्रकार पुष्प शर्मा की बातचीत हो चुकी थी। अजय शेखर पुष्प के हिंदुत्व एजेंडे को चलाने के लिए तैयार हैं और वो खुद भी इस विचारधारा से जुड़े हैं, लेकिन वो पहले अपने राजनीतिक आकाओं को खबर देने के बाद ही इस एजेंडे को पेटीएम ऐप के जरिए बढ़ावा देंगे। गोली देना बंद करो बस। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब